हाय कितना हॉट है भाई, गोरा चिट्टा हैंडसम चश्मिश ब्लडी एफ दे फुल फॉर्म। कौन सुन रहा है? तुझे क्या लगता है बोलेरो बॉय की जीएफ होगी? ले किस विस भी कर ली होगी उसने। चुप कर, तू देखियो एक दिन बोलेरो बॉय मेरा बीएफ, मैं उसकी जीएफ। हो भी जाएगा। वो कहते हैं ना, रूबी हार्ट्स दी कुड़िया गर्लफ्रेंड बनाने के लिए और अंबर दी शादी के लिए। यार मुझे इस साल किस करना है, कोई भी आ जाए मैं किस कर लूंगी।